हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने नोकिया C12 प्रो एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है। देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का अगर आपके फ़ोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, अगर आपका ये ब्लूटूथ कनेक्टेड है तो इसे आपको बंद कर देना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड है, अगर आपका ये भी चालू रहता है तो इससे भी आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको ये भी बंद करके रखना है। और ये भी आपको कन्फर्मेशन करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पर अगर एक्टिवेट होगा तो इससे आपके फ़ोन में से स्पीकर की आवाज़ साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, तो इन दो तीन सेटिंग्स के बारे में मैंने आपको जो है अभी बताया है। इन सेटिंग्स में से कोई सी भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको इन सेटिंग को बंद रखना है। आपको इन्हें चालू तभी करना है जब आप इनका यूज करेंगे, अदरवाइज इन्हें खाली टाइम में बंद रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो कभी कभार हमें पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लग जाती हैं। तो आपके जो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको ना सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड इस सिस्टम पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको यहाँ पे कोई सा भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब अगला काम ये करना है। देखिए, आपके फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे फोन के स्पीकर में जो है ना धूल मट्टी थोड़ी बहुत चिपक जाती है, जिसके कारण हमारे फोन के स्पीकर में से साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है, सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करता है, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है ना, सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने ही प्रोसेस आपको बताए हैं सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, उसे वहाँ पर आपको चले जाना, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।